ए, चलो यहाँ से चलो। अरे जा रहे भैया, कालिया रुक जा रहे यार। आओ जी निकल लो। खचेड़ू कहाँ? अरे खचेड़ू आजा, चोरी पकड़ी गई। नहीं जा रहे तुम? जा रहे भैया, जा रहे। अरे ताऊ भग लो, यो पिछवाड़ा छेद देगा। निकल लो यहाँ से, दोबारा आना मत। ना जी ना, दोबारा ना आने के। साला है कैसा अफ्रीकन भैंसा। खचेड़ू साले अमरूद तोड़ने के चक्कर में पिटवा देता तू आज। यार मुझे लगा कोई होने का ना, चुपचाप तोड़ का आ जाने। खचेड़ू साले पहले न्यूज कंफर्म करे कर। मुझे लगा 2 अमरूद के चक्कर में मेरे पिछवाड़े का बारूद निकाल देता है अभी। और पूरे समाज में हो जाती थू थू। अमरूद चोरी में पकड़े गए जिला अध्यक्ष दयाराम सिंह। सही कह रहा साला, आके सर यहाँ पीछे पीछे हो। भगवान करे इसके नीचे के दोनों रसगुल्ले गायब हो जा। कालिया